हे गाइस, आज के दिन की शुरुआत ऐसे हुई कि आज हस्बैंड ने मम्मी को फ़ोन किया कि कुछ पार्सल आने वाला है। मैं और मम्मी वेट कर रहे थे गेट के पास कि पार्सल वाले भैया आएंगे। जैसे वो आए उन्होंने हमें पार्सल दिया और हस्बैंड ने तभी फ़ोन कर लिया कि इस पार्सल को अनबॉक्स मैं खुद करूँगा। जैसे वो अनबॉक्स कर रहे थे वैसे मेरे अंदर धक धक हो रही कि क्या जो मैं सोच रही हूँ उसके अंदर वही है। फाइनली इसके अंदर वही, ओ माय गॉड, फाइनली इसके अंदर वही निकल गया जो मैं सोच रही थी। मैं बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो गई क्योंकि ये मेरा ड्रीम मिरर था और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई इसे देख के।